आओ आओ आज इनको पूरा आओ खाओ ये ऊपर से वीडियो लो ये ले ये और लो ये अरे कहाँ जा रहे हो भैया? अच्छा अरे एक दो अरे जुआ टच करो उसको ये ले अरे पैकेट दो यार अरे दो ना प्लास्टिक पर फेंकना बाहर प्लास्टिक अंदर मत फेंकना इसको अपने पास ही रखो इसको लेके चलेंगे प्लास्टिक को लेके जाना है हाँ इसे नहीं फेंकना गंदा नदी में ऊपर फेंको ना रुकिए मत लेके जाइए भैया ये ऊपर फेंकने से ज्यादा आते हैं ये लोग या अच्छा तू चला इससे आता कि आएगा नहीं आएगा हाथ भैया कोई बीमारी ना हो जाए ना साबरी ये ले मेरा दूसरा मोबाइल का है ये ले अरे भैया हम लोग नॉन वेजिटेरियन है बिना मत करो अरे आ जाओ तू खिला रही है ये ले लड्डू आ जा लड्डू खिलाएगी हाँ ना लड्डू हाँ ना जल्दी मेरे पास रोटी बैठ